الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر محترم بزرگوں اور دوستوں نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں پردہ نشین پیاری مائیں اور بہنیں 27/1/2023 کے اس خطبہ جمعہ میں جو موضوع لے کر کے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں وہ موضوع ہے اسلام کی پہلی لڑائی جو جنگ بدر یا غزوہ بدر کے نام سے معروف اور مشہور ہے آپ کے ذہن میں ایک سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غزوات کو آپ نے جو جنگیں لڑی ہیں جو لڑائیاں کی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غزوات کو کیوں بیان کیا جائے اس کا فائدہ کیا ہے اس سلسلے میں امام زہری رحمہ اللہ کا قول ہے وقال الزہری فی علم المغازی علم الدنیا والآخرہ امام زہری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غزوات کا علم اگر آدمی کو ہو جائے تو گویا اسے دنیا اور آخرت کا علم مل گیا ہے اسے لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غزوات کا علم سیکھنا سکھانا یہ انتہائی ضروری ہے اور علی بن حسین کہتے ہیں حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پوتے ہیں حسین کے بیٹے ہیں علی وقال علی ابن الحسین كنا نعلم مغاز النبی صلی اللہ علیہ وسلم کما نعلم سورة من القرآن کہ ہمیں علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پوتے علی کہتے ہیں ان کا نام بھی علی ہی تھا وہ کہتے ہیں کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غزوات کو آپ کی لڑائیوں کو اس طرح پڑھایا اور سکھایا جاتا تھا کہ جیسے قرآن کی کوئی سورت سکھائی جاتی ہے
है आज हमारे बच्चों को, आज मुसलमानों के बच्चों को ना कुरान सिखाया जा रहा है, ना हदीस रसूल सिखाई जा रही है, ना सीरत रसूल सिखाई जा रही है, सिर्फ अंग्रेज बनाए जा रहे हैं। बस अंग्रेज बनाने की बहुत फिक्र है, मुसलमान बनाने का की कोई फिक्र नहीं। लिहाजा इन दोनों अकवाल से बात वाज़ह हो गई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ज़वात का इल्म दर हकीकत ये दुनिया और आखिरत का इल्म है। इसे सीखना, इसे सिखाना, इसे पढ़ना, इसे पढ़ाना, इसे सुनना और सुनाना और बयान करना ये दुनिया और आखिरत के लिए सूदमंद और फायदेमंद है। आप यहां पर एक सवाल और कर सकते हैं कि तमाम ग़ज़वात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी लड़ाइयां लड़ी हैं उन तमाम लड़ाइयों में सबसे अफजल ये ग़ज़वे बद्र ही क्यों है? बहुत सी सारी लड़ाइयां लड़ी, ग़ज़वे तबू, ग़ज़वे खैबर, ग़ज़वे खंदक, जंगे उहुद, तमाम ग़ज़वात में सबसे अफजल ग़ज़वे बद्र ही क्यों है? इस ग़ज़वे के सबसे अजीम और सबसे अफजल होने की पहली दलील हजरत अबू मुआज़ इब्ने रिफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि मेरे वालिद ये अहले बद्र में से थे, वकान अबू हुम मिन अहले बद्र, अहले बद्र में से थे। वो फरमाते हैं जा जिब्रील इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फकाल मा तअतून अहले बद्र फीकुम फकाल मिन अफ़ज़ल المسلمين او كلمة نحوها قال كذلك من شهد بدر من الملائكة رواه البخاري في كتاب المغازي। حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث کو ایسے ہی بخاری شریف کتاب المغازی کے اندر لائے، راوی حضرت ابو معاذ ابن رفاع رضی اللہ تعالی، وہ فرماتے ہیں کہ میرے والد جو غزوہ بدر میں سے تھے، بدرین میں سے تھے، وہ فرماتے ہیں کہ غزوہ بدر کے موقع سے جبریل علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت اس روئے زمین پر لاکھوں کروڑوں لوگ موجود ہیں مگر ان لاکھوں کروڑوں لوگوں میں سب سے افضل کون لوگ ہیں؟ یہ سوال کون کر رہے ہیں؟ جبریل علیہ السلام کر رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بخاری کی روایت ہے۔ اے اللہ کے رسول، آپ کے نزدیک تمام لوگوں میں یہ بدرین جو ہے ان کا کیا مقام ہے، ان کا کیا مرتبہ ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من افضل المسلمین، اس وقت اس روئے زمین پر سب سے افضل اگر کوئی جماعت موجود ہے، سب سے افضل اگر کوئی گروہ موجود ہے تو بدرین ہیں، جو بدر میں شامل ہونے والے لوگ تھے۔ جبریل نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے بالکل پرفیکٹ جواب دیا ہے، آپ کی بات بالکل صحیح ہے، اور اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک بات میں بھی آپ کو بتاتا ہوں، ایک بات میں بھی آپ کو بتاتا ہوں، جس طرح تمام لوگوں میں سب سے افضل، سب سے معزز یہ بدرین ہیں، بدر میں شامل ہونے والے لوگ ہیں، ایسے ہی تمام فرشتوں میں اللہ تعالی نے جتنے فرشتوں کو پیدا کیا ہے جن کی تعداد کتنی ہے کسی کو معلوم؟ ہم کو بھی نہیں معلوم۔ جن کی تعداد اللہ کے علاوہ کسی کو معلوم نہیں ہے، تمام فرشتوں میں سب سے معزز وہ فرشتے ہیں جو بدر میں شامل ہوئے، بدر میں شریک ہوئے سب سے معزز وہ فرشتے ہیں۔ اس کا مطلب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے ذریعہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کی مدد کی، فرشتوں کا نزول فرمایا اللہ تعالیٰ نے۔ آج ہمارے پاس فرشتے آتے، شیطان نہیں آتا، شیطان شرم کے ہمارے بھاگتا ہے کہ ان کے پاس جانے سے کیا فائدہ، یہ تو مجھ سے بھی گئے گزرے لوگ ہیں، فرشتوں کا نزول کیسے ہوگا آج ہمارے لیے؟ یہ حدیث بتا رہی ہے کہ سب سے افضل غزوہ اگر کوئی ہے تو غزوہ بدر ہے۔ اللہ تعالی نے جبریل کو بھیج کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال فرمایا ہے۔ اس غزوے کے عظیم ہونے کی دوسری دلیل امام ابی داؤد علیہ رحمہ نے کتاب السنہ کے اندر ایک روایت نقل کی ہے، فرماتے ہیں قال موسیٰ فلعل اللہ وقال ابن سنان اطلع اللہ على اہل بدر فقال اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم رواہ ابی داؤد کی کتاب السنہ۔ امام ابی داؤد علیہ الرحمہ نے اس حدیث کو کتاب السنہ کے اندر لائے، لڑائی کے چیپٹر کتاب السنہ کے اندر لا رہے ہیں، ابھی بتائیں گے انشاءاللہ۔
امام ابی داؤد علیہ الرحمہ کے دو استاد ہیں, ایک کا نام موسیٰ, دوسرے کا نام ابن سینہ. امام ابی داؤد دونوں استادوں سے روایت نقل کر رہے ہیں, فرما رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اطلع اللہ علی اہل بدر, یہ جماعت, یہ گروہ ایسی ہے, یہ گروہ ایسا ہے, جماعت ایسی ہے جو بدر کے میدان میں شامل ہوئے, بدر میں شریک ہوئے, کہ اللہ جو اپنے عرش کے اوپر مستوی ہے, اپنے عرش کے اوپر سے بدرین کو جھانک کر کے دیکھا ہے. اندازہ کیجئے, اللہ رب العالمین جو اپنے عرش پر مستوی ہے, اپنے عرش پر ان بدر والوں کو جھانک کر کے دیکھا ہے. یہ ان کی عظمت پر سب سے عظیم الشان دلیل ہے. کسی جماعت کو, کسی گروہ کو اللہ عرش سے جھانک کر کے دیکھے, اس جماعت کے, اس گروہ کے نصیبے کا کیا کہنا ہے کہ اللہ عرش سے ساتوں آسمانوں کے اوپر سے جھانک کر کے اس جماعت کو دیکھ رہا ہے. اور صرف دیکھ ہی نہیں رہا ہے بلکہ فرما رہا ہے کہ اے بدر والوں سنو, اعملوا ما شئتم, تم جو چاہے کر لو, میں تمہاری کوئی گرفت کرنے والا نہیں, میں تمہارا کوئی مواخذہ کرنے والا نہیں ہوں. فقط غفرت لکم, میں نے تم سب کو معاف کر دیا ہے, تم سب کو میں نے بخشش کا سرٹیفکیٹ عطا کر دیا ہے, پروان عطا کر دیا ہے, اب جو چاہو کرو. یہ ان کی عظمت کی اور غزوہ بدر کی فضیلت کی نہایت عظیم الشان دلیل ہے. اور عجیب بات تو یہ, امام ابی داؤد نے اس کی کتاب لڑائی کا چیپٹر ہے, کتاب السنہ کے اندر لڑائی. کیوں؟ اس لیے کہ یہ وہ جماعت ہے, یہ وہ گروہ ہے جو نبی کی سنت سے اس قدر پیار کر رہا ہے کہ نبی کے ایک حکم پر اپنی جانوں کو, اپنی گردنوں کو کٹانے کے لیے تیار ہے, سر پر کفن باندھ کر کے میدان میں نکل چکا ہے. اللہ کے علم میں بات موجود ہے, یہ نبی کے ماننے والے ایسے لوگ ہیں, نبی کے شہزادے ایسے ہیں کہ نبی کے ایک حکم پر اپنی گردنوں کو کٹانے کے لیے میدان میں آ گئے. اس وجہ سے یہ امام ابی داؤد کی فقاہت ہے کہ کتاب السنہ کے اندر اس حدیث کو لے کر کے آ رہے ہیں. تو یہ حدیث بتا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بدرین کو اپنے عرش سے جھانک کر کے دیکھا ہے. یہ ان کی عظمت پر اور غزوہ بدر کی فضیلت پر نہایت شاندار دلیل ہے. تیسری حدیث, حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, سنن کبری کی روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدر کے دن لڑائی سے پہلے اپنے عریش کے اندر موجود تھے. عریش جانتے ہیں, ایک ٹیلے کے اوپر چھپر کا ایک سائبان بنا دیا گیا تھا جہاں سے پورے جنگ کا منظر دکھائی دیتا تھا. چھپر کا ایک سائبان بنا دیا گیا تھا, اسی کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے, اسی کو عریش بولتے ہیں. عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے عریش کے اندر موجود تھے اور وہاں سے آپ کھڑے ہوئے. فقام فصلى فما رأيت راشدا ينشد مناشدة حق له من اشد مناشدة رسول الله صلى الله عليه وسلم ربه عز وجل وهو يقول اللهم اني انشدك وعدك وعهدك, اللهم اني اسالك ما وعدتني, اللهم ان تهلك هذه العصابة لا تعبد. فالتفت الينا كأن شقة وجهه القمر. عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے عریش کے اندر موجود ہیں, آپ کھڑے ہو گئے اور کھڑے ہو کر کے آپ نے نماز ادا کی, نماز پڑھی. آپ دیکھ رہے ہیں کتنا نازک مسئلہ ہے, حالت کتنی نازک ہے, لڑائی ہونے والی ہے, جنگ ہونے والی ہے, آپ کے ساتھ چند مٹھی بھر صحابہ کرام کی تعداد موجود ہے, نہ تیر ہے, نہ تلوار ہے, نہ ہتھیار ہے, کچھ بھی نہیں ہے. آپ ایسے نازک حالات میں آپ نماز ادا کر رہے ہیں, اس کا مطلب مشکل سے مشکل وقت میں بھی نماز نہیں چھوڑنا چاہیے, حالت جنگ میں بھی نماز معاف نہیں ہے. مگر مسلمان کی پوری قوم, اللہ ہی بچائے, کیا ہو گیا مسلمانوں کو؟ رسول کھڑے ہو گئے, آپ نے نماز ادا کی, نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے دعا فرمائی اور ایسی دعا نبی بولتے ہیں, فما رأيت ناشدا ينشد, میں کسی دعا کرنے والے, کسی التجا کرنے والے کو ایسی دعا کرتے ہوئے, ایسی التجا کرتے ہوئے میں نے نہیں دیکھا جو میرے نبی اپنے رب سے الہا وزاری کر رہے تھے, اپنے رب سے فریاد اور التجا کر رہے تھے. میں نے کسی اور کو اس طرح کی التجا کرتے ہوئے, اس طرح کی دعا کرتے ہوئے میں نے کسی اور کو نہیں دیکھا. اس کا مطلب دعائیں بھی, التجائیں بھی مختلف انداز کی ہوتی ہیں اور ان کی اجابت بھی مختلف انداز کی ہوتی ہیں.
बाज लोगों की दुआएं फौरन मुस्तजाब हो जाती हैं, बाज लोगों की दुआएं रिजेक्ट कर दी जाती हैं। इसलिए कि दुआ की कैफियत और अंदाज, उसके कैफियत और उसके तरीके, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन देखता है कि बंदा किस तरीके की दुआ कर रहा है, उसके अंदर कितना इल्हा उजारी पाई जा रही है, कितनी फरियाद रसी पाई जा रही है, कितना खुलूस पाया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बता रहे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ी, नमाज की अहमियत का अंदाजा हो रहा है, दुआ की अहमियत का अंदाजा लगाया जाए कि आप ऐसे नाजुक हालात में भी दुआ कर रहे हैं। सिर्फ हथियारों से जंग नहीं लड़ी जाती है, नमाज को सहारा बनाया जाता है, दुआ को वसीला बनाया जाता है और फिर जाहिरी असबाब को इख्तियार करके मैदान में उतरा जाता है, सिर्फ हथियार लेकर के मैदान में नहीं उतरा जाता है। यह हदीस बता रही। और एक अकीदे का मसाला भी मालूम हुआ कि चाहे हमारा नबी ही क्यों ना हो, वो भी रब का मुहताज है, वो भी नबी अल्लाह से दुआ कर रहा है कि अल्लाह आज ये जमात तेरे सामने खड़ी है। और रावी आगे कह रहे हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब के सामने दुआ कर रहे हैं, अल्लाहुम्म इन्नी अंसुदुका वादका, कि अल्लाह तुझे अपना वादा मालूम है, तूने जो वादा किया है तुझे याद है, तू भूलता नहीं है। अल्लाह तूने जो अहद किया है तुझे याद है, तू भूलता नहीं है। अल्लाहुम्म इन्नी असअलुका मा वादतनी, अल्लाह मैं तुझसे दरख्वास्त कर रहा हूं, तुझसे मैं सवाल कर रहा हूं कि तूने जो वादा किया है उस वादे को तू पूरा फरमा, उस अहद की तू तकमील फरमा। अल्लाहुम्म इन तहलिक हाज़िहिल असाबतो, अल्लाह आज ये मुट्ठी भर जमात जो बदर के मैदान में खड़ी है, अल्लाह आज दुनिया में लाखों करोड़ों लोग मौजूद हैं, मगर उन लाखों करोड़ों लोगों में ये 313 लोग जो सर पर कफन बांधे तेरे हुजूर खड़े हैं, अल्लाह आज दुनिया में बहुत सारे लोग मौजूद हैं मगर ये 313 जो अपनी जान को हथेली पर लेकर के तेरे सामने तेरे कलमे की सरफलाजी और सरबुलंदी के लिए मैदाने बद्र के अंदर खड़े हैं, अल्लाह अगर इन तहलिक हाजे ले साबत हो, अगर ये छोटी सी जमात आज मार दी गई ना तो बदफिलत कयामत तक इस रूए जमीन पर तेरी इबादत करने वाला तेरा नाम लेवा कोई बाकी नहीं रहेगा। नबी दुआ कर रहे हैं कितनी इल्हा उजारी के साथ, अल्लाह अगर ये मुट्ठी भर जमात आज मार दी गई तो कयामत तक तेरा नाम लेवा इस रूए जमीन पर कोई बाकी नहीं रहेगा। इधर लगे दुआ कर रहे हैं, उधर फौरन दुआ कबूल हो गई, मुस्तजाब हो गई। अल्लाह ने देखा कि मेरा नबी दुआ कर रहा है, मेरा नबी मुझसे फरियाद और इल्तिजा कर रहा है, फस्तजाब अलैकुम, अरे मेरे नबी मैंने इजाजत भेज दी है, मैंने तुम्हारी दुआ को कबूल कर लिया है। और कबूल ही नहीं किया, फरिश्तों का एक लश्कर मैंने तुम्हारे लिए भेज दिया है, फरिश्तों का एक लश्कर मैंने तुम्हारे लिए भेज दिया है। अब देखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, दुआ फरमाने के बाद सहाबे किराम की तरफ आप मुतवज्जे हुए, फल्तफता, रावी बोलते हैं फल्तफता इलैना, आप हमारी तरफ मुतवज्जे हुए, कान शिद्दत वजही अल-क़मर, अल्लाह हू अकबर, आपका चेहरा गुलनार हो गया, चमक उठा आपका चेहरा, इजाबत हो गई आपकी दुआ की, कबूल हो गई, अल्लाह ने कबूल कर लिया, चेहरा चमक उठा, खिल उठा आपका। और कैसे तस्वीर दे रहे हैं, दुनिया के तमाम शोरा मिलकर के, दुनिया के तमाम अदबो फसाहतो बलागत के माहिरी मिलकर के इस तरह के जुमला नहीं बना सकते जो रावी ने पेश कर दिया है। कान शिद्दत वज हु अल-क़मर, कोई आदमी अपने महबूब की जब तारीफ करता क्या बोलता है, मेरा महबूब चांद की तरह है, मेरा महबूब चांद से तस्बीह देता है, मेरा बच्चा शेर की तरह शेर से तस्बीह देता है। रावी बोल रहे हैं अल-क़मर, मेरे चांद मेरे रसूल के चेहरे के टुकड़े जैसा है, इस तरह आपका चेहरा गुलनार हो गया कि चांद मेरे रसूल के चेहरे के टुकड़े जैसा है। अंदाजा कीजिए, कुछ औरतें हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास आई और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न के कसीदे पढ़ने लगी, हजरत आयशा ने देखा कि मेरे रसूल की तौहीन हो रही है, कहने लगी अरे तुम अब मिस्र की औरतों की बात कर रही हो, उसने यूसुफ की बात कर रही हो, मिस्र की औरतों ने सिर्फ उसने यूसुफ ही देखा था, अगर मेरे नबी के हुस्न और खूबसूरती और मेरे नबी के जमाल को देख लेता तो मिस्र की वो लोग देख लेती तो उन्होंने अपनी उंगलियों को काटी थी, मेरे नबी के जमाल को देख लेती तो अपने दिल पर छुरियां चला लेती।
रावी बोल रहे कान चित्त वज ही अलकमर, एक तो चेहरा है और चेहरे के दूसरा टुकड़ा है, यानी चांद नदी के चेहरे के टुकड़े जैसा है, चेहरे ही कितना नहीं है, चेहरे के टुकड़े के जैसा है ये तस्वीर। दुनिया के तमाम शोरा, दुनिया के तमाम उदबा, इस तरह के जुमला में ये तस्वीर नहीं दे सकते। फिर उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया फला जगह ये मरेगा, फला जगह ये मरेगा, फला अपनी निशान नहीं फरमाती, अल्लाह ने आपको बयान कर दिया था फला जगह ये सब जालिम लोग मरने वाले हैं, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निशान नहीं फरमाए। अर्ज करने का मतलब ये कि हदीस बता रही है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस जमात उस गिरोह के लिए आपने दुआ फरमाई, आपकी दुआ इस बात की दलील है कि ये जमात दुनिया की सबसे बेहतरीन सबसे वाज़ सबसे अफजल जमात है और ग़ज़वे बदर ये तमाम लड़ाइयों में सबसे अफजल और सबसे बेहतर है। एक सवाल आप यहां कर सकते हैं, ये बद्र कहां है? किसी को मालूम बद्र ये लड़ाई जहां हुई ये जगह कहां है? मदीना से जुनूब मगरिब में वाके जगह का नाम है जुनूब मगरिब में, मदीना से तकरीबन बसों के रास्ते से रोड के रास्ते से तकरीबन 153 किलोमीटर के फासले पर है और मक्का से 343 किलोमीटर के फासले पर यह जगह वाकई है और बहरे अहमद से 30 किलोमीटर के फासले पर है। ये बद्र, इसका नाम बद्र क्यों पड़ा? मुख्तलिफ अकवाल है इस सिलसिले में, सबसे बेहतर कौल यह है कि एक शख्स यहां आया हुआ था जिसका नाम बद्र इब्न कुरैश इब्न यखलुत था, उसी के नाम की तरफ यह बस्ती मंसूब कर दी गई और एक तरह का एक मतजर था, तजारती मंडी थी जहां पर हर साल मेला वगैरह लगता था, ये वही जगह है जहां पर ये लड़ाई और ये जंग हुई। सवाल ये है इस जंग का, इस लड़ाई का रीजन और सबब क्या था, इस लड़ाई इस जंग का पस मंजर क्या था, क्यों ये लड़ाई हुई? आपको मालूम है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 40 साल के हुए आपको नबुव्वत से सरफराज किया गया, आपके हाथों पर जिन लोगों ने ईमान कबूल किया उन तमाम मुसलमानों को मक्का के अंदर जीना दूबर कर दिया गया, मक्का का माहौल ऐसा बना दिया गया, ऐसी फिजा कायम कर दी गई कि पूरे मक्का की फिजा सैदीयत का मैदान और अबू जाबल का तहखाना बना दिया गया, जहां कैदियों की आहों कराहों सिसकियों और कोड़ों की फटकारों के सवा कोई चीज सुनाई नहीं दे रही थी। ये हजरत बिलाल है रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, तपती हुई रेत पे इनको घसीटा जा रहा है, सीने पर भारी भरकम पत्थर रख करके उनको ऊपर रख दिया जा रहा है, जबान से सिर्फ अहद अहद एक अल्लाह पुकार रहे हैं, खब्बाब बिन नरब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हैं, उनको चटाई में लपेट करके उनके नाक में धुआं दिया जा रहा है। ये खुद बयान करते हैं कि ऐसी इन जालिमों ने मेरी हालत ऐसी कर दी थी, मैं जिस्म पर गोश्त का नामो निशान नहीं पाती था, मेरी जबान से क्या अल्फाज निकल रहे मुझे खुद नहीं मालूम। यह हजरत खत्ताब बिन अरक रजी अल्लाह तआला का बयान है। यह हजरत अम्मार बिन यासिर है रजी अल्लाह तआला, उनके वालिद हजरत यासिर है, उनकी वालिदा हजरत सुमैया रजी अल्लाह तआला है। उस खानवादे के साथ जो कुछ किया गया वो बयान से बाहर है, अखलाक के शबिस्ता में मुरूवत और शराफत अपना सिर पीट ले, ऐसा ही कुछ इस खानदान इस खानवादे के साथ किया गया है। मुसलमानों मजबूर होकर के मक्का को छोड़ना पड़ा, हिजरत करनी पड़ी, मुसलमानों ने अपनी दुकानों को अपने मकानों को अपने घर बार अपने जायदाद प्रॉपर्टी और अपने बचपन की जवानी की तमाम यादों को छोड़ छाड़ करके मक्का से मदीना हिजरत कर ली कि अरे अब तो सुकून से रहने दो, अब तो सुकून से एक अल्लाह के वाकिफ की इबादत करने दो हमें। मगर इन जालिमों की शरीयत में जुल्म दाखिल था, या भी जैनों सुकून से नहीं बैठे, इन्होंने मुसलमानों को परेशान करने के लिए हर किस्म की रेशा दवानियां अपनाई। मुसलमान सब्र करते रहे, ज्यादती इनकी तरफ से हुई और कैसी ज्यादती, कुरैश मक्का ने कुफारे मक्का ने मिलकर के प्लानिंग की कि मुसलमान तो हिजरत करके मदीना पहुंच गए हैं, वहां उनकी तादाद बढ़ जाएगी, उनकी ताकत बढ़ जाएगी, वो हमारे ऊपर अटैक कर सकते हैं, हमला कर सकते हैं, इससे पहले कि उनकी तादाद बढ़े उनकी ताकत बढ़े उनको कुचल दिया जाए, उनको इस सफ़े हस्ती से हर पे गलत की तरह मिटा दिया जाए।
लिहाजा उन पर एक आखिरी हमला किया जाएगा, ये प्लानिंग कर रहे हैं। और आखिरी हमले के लिए मसारी पे जंग की जरूरत है, रुपए पैसे धन दौलत की हथियार की जरूरत है। लिहाजा हजरत अबू सुफियान की क्यादत में एक काफिला मुल्क शाम निकला। ये हजरत अबू सुफियान ये उस वक्त मुसलमान नहीं हुए थे, इस्लाम नहीं लाए थे। ये खुद फरमाते हैं, तबकात इब्न साद के अल्फाज हैं, अबू सुफियान के अल्फाज हैं ये, मा बिमक्का मिन कुरैशी वला कुरैशियतिन इल्ला लहू नज्जुन फसाइदन इल्ला बात बिही माना, कि पूरे मक्का के अंदर कोई ऐसा मर्द नहीं था, कोई ऐसी औरत नहीं थी जिसके पास एक नश हो, नू पर जबर के साथ नश। नश का मतलब निस्फ ओतिया युसावी इशरू दिरहम, 20 दिरहम के बराबर बदल होता है। जिस किसी मर्द और औरत के पास 20 दिरहम मौजूद था, उसने अपना पैसा इस लड़ाई में इन्वेस्ट किया। खुद हजरत अबू सुफियान का कौन है, उनका बयान है कि हर मर्द औरत जिसके पास 20 दिरहम, आज हमारे पास लाखों करोड़ों हैं मगर अल्लाह के लिए खर्च नहीं हो रहा है, ना हक पर होते हुए बातिल पर होते हुए, देखो कैसे हर मर्द औरत इन्वेस्ट कर रहे हैं अल्लाह के लिए, उसके लड़ाई के लिए। अब आज हम हक पर होते हुए अल्लाह के लिए नहीं खर्च कर रहे हैं। काफिला निकला अबू सुफियान की तैयारी में तिजारत के लिए, ताकि उस तिजारत से हम नफा कमाएं और उसी से हथियार खरीदे जाएं, तीर तलवार खरीदे जाएं, मुसलमानों पर एक आखिरी हमला किया जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म हो गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकरीबन 200 मुहाजिरीन सहाबे किराम के साथ निकले उस काफिले को पकड़ने के लिए। मकाम ज़ुल हुशैरा में पहुंचे तो वहां आपको यह मालूम हुआ कि यह काफिला 2-3 दिन पहले निकल चुका है, शाम पहुंच गया होगा या पहुंचने के करीब होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आ गए। चंद दिनों के बाद वो अबू सुफियान की क़यादत वाला काफिला शाम से तिजारत करके वापस आ रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फिर इल्म हो गया कि काफिला हिजाज की हद में दाखिल हो चुका है और कितनी दौलत लेकर के आ रहा है, 62.5 किलो सोना, 62.5 किलोग्राम गोल्ड लेकर के आ रहा है, 1000 ऊंट, और वो तमाम ऊंटों पर सामान लदे हुए हैं, इतना माल दौलत लेकर के आ रहा है काफिला। देख रहे हैं आज मुसलमानों, अल्लाह के लिए पैसा नहीं निकल रहा है। अभी इस मस्जिद की तामीर का काम शुरू हो होने वाला हो, अभी चंदे की बात आए, 60 लाख नहीं होगा, 62.5 किलोग्राम सोना कैसे इकट्ठा हो सकता है, 2000-4000 अपना घर बनाने के लिए बिल्डिंग पे बिल्डिंग बनेगी, जो फितने का फसाद का जड़ है मरने के बाद वो बच्चे लड़ेंगे उस घर के लिए। ये जो मस्जिद में आप दोगे, ये मस्जिद में ये आप जो इन्वेस्ट करोगे, क्यामत तक के लिए आपके लिए सत्य जारिया बन जाएगा, मरने के बाद काम आएगा, लेकिन नहीं, मस्जिद में 2000-4000-5000 बिल्डिंग बनाने के लिए लाखों करोड़ों रुपया निकल जाएगा जेब से, खजाने से। बातिल पर होते हुए 62.5 लाख सोना किलो, 62.5 किलोग्राम सोना, 1000 ऊंट, एक ऊंट की कीमत जानते हैं मालूम कर लीजिए, और उन ऊंटों पर सामान लगे हुए हैं, और उसकी रखवाली के लिए, निगरानी के लिए 40 अफराद मौजूद हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान, आपने ऐलान फरमाया, मालूम हो गया कि काफिला हिजाज की हद में दाखिल हो चुका है। आपने फरमाया जितने सहाबे किराम मेरे साथ आ सकते हैं फौरन मेरे साथ निकले। पहले 200 सहाबे मुहाजिरीन के साथ निकले थे, लेकिन अब की बात जब आपने दोबारा ऐलान फरमाया, जितने सहाबे किराम मेरे साथ निकल सकते हैं, सबके सब निकले। आप लेकर किस तारीख को लेकर के निकले, रमजान की बाज रिवायतों के अंदर 8 तारीख, 8 रमजान मुबारक, बाज रिवायतों के अंदर 12 रमजान मुबारक वो तारीख थी। तादाद कितनी थी, हजरत बराए इब्न आजिब रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं, कुन्ना असहाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नतहदथु अन्न इद्दत असहाब बदर अला इद्दत असहाब तालूत, कि हम लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा हम आपस में बातें किया करते थे कि असहाबे बद्र में शामिल होने वाले लोगों की तादाद कितनी थी, ये उतनी ही तादाद थी जितनी तालूत के लश्कर की तादाद थी। सूरह बकरा पर तालूत के पूरा वाक़या मालूम हो जाएगा। तालूत वक्त के नबी ने तालूत की कमांडरी में एक लश्कर भेजा जिनकी तादाद 313 थी, 313 थी,
जिनकी तादाद 313 थी उस लश्कर की तादाद, और उनमें तीन किस्म के लोग थे, एक नाकिसुल ईमान, दूसरे कामिलुल ईमान और तीसरे अकमलुल ईमान। तीन कैटेगरी के लोग मौजूद थे तालूत के लश्कर के अंदर। अल्लाह ने इन्नल्लाह मुत्तलीकुम बिनहर, अल्लाह ने तालूत के लश्कर को एक नहर के ऊपर आजमाइश में मुब्तला कर दिया, नहर के ऊपर इम्तिहान में डाल दिया कि मैं इस लश्कर को आजमाऊंगा, यहां पर जो कामयाब होंगे वही आगे लड़ेंगे, जो नाकाम हो जाएंगे वही कहां से पिछड़ जाएंगे। आजमाइश कैसी थी, अल्लाह ने यह हुक्म दे दिया कि जितने लश्कर हैं पानी पीने की इजाजत नहीं है, परंतु पानी पीने की इजाजत नहीं है, पानी पर रोक लगा दिया अल्लाह ताला, पानी नहीं पी सकते। हाँ, अगर किसी को अपनी जबान अपना गला तर करना है तो सिर्फ एक घोंट पी सकता है, एक घोंट के अलावा पीने की इजाजत नहीं है। अब जो नाकिसुल ईमान थे वाले लोग थे, एक घोंट के चक्कर और उसी बहाने में पूरा पेट भर लिया पी करके, अल्लाह ने उनके ईमान का नक्श जाहिर कर दिया कि सब के सब नाकिसुल ईमान वाले लोग निकल जाओ यहां से। जो कामिलुल ईमान वाले लोग थे, उन्होंने देखा कि जबान सूख गई है, गला सूख गया, एक घोंट पी लिया, एक घोंट पी करके उन्होंने अपनी जान बचा ली। और जो अकमलुल ईमान वाले थे, उन्होंने कहा कि अल्लाह ने जब यह कह दिया कि पानी नहीं पीना तो हम नहीं पिए, पानी को उन्होंने हाथ तक नहीं लगाया। तो उनकी तादाद तफसील है, लंबी इंशाल्लाह कभी बयान करेंगे। उनकी तादाद 313 थी, तो गजवे बद्र में शामिल होने वालों की तादाद 313 थी, मशहूर कौल के मुताबिक। सुनन नसई की एक रिवायत में 315, मुस्लिम शरीफ की एक रिवायत में 319 की तादाद मौजूद, मुख्तलिफ रिवायत में मुख्तलिफ तादाद। ऐसा क्यों है, यह तफावत क्यों है? इसकी वजह यह है कि कोई जंग में आया वापस चला गया, तो बाद रावियों ने जो आए वापस चले गए उनको शुमार किया, किसी ने उसको शुमार नहीं किया। जो खादिम और नौकर थे तो किसी ने खादिमों और नौकरों को भी शुमार कर लिया, किसी ने शुमार नहीं किया। इस वजह से तादाद में इख्तलाफ है, तफावुत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तादाद को लेकर के आगे थे, एक मील के फासले के ऊपर आप आए तो आपने कहा रुक जाओ यहीं पर, मैं जरा लश्कर का मुआयना करना चाह रहा हूं। आपने लश्कर को मुआयना किया, देखा कि चंद बच्चे भी इस लश्कर के अंदर हैं, हजरत उसामा इब्न ज़ैद मौजूद हैं, हजरत ज़ैद इब्न हारिसा मौजूद हैं, ज़ैद इब्न सारिक मौजूद हैं, हजरत सात बिन उत्तास रजी अल्लाह तआला फातिह ईरान के भाई, हजरत उमैर इब्न उत्तास रजी अल्लाह तआला, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और भी बहुत सारे बच्चे थे। रसूलुल्लाह ने उन बच्चों से कहा कि तुम लोग चले जाओ, तुम लोग अभी छोटे हो, तुम लोग वापस अपने घरों को चले जाओ, तुम्हें लड़ने की जरूरत नहीं है। तमाम बच्चे चले गए, ये उमैर इब्न उत्तास रजी अल्लाह तआला, ये तकरीबन 13 या 14 साल के बच्चे थे, ये रोने लगे, सिसक सिसक करके रोने लगे। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब यह देखा कि यह बच्चा इंतहाई परेशान कर रो रहा है, तो आपने उस बच्चे के जज्बे जंग को देख करके कहा कि तुम शामिल हो जाओ, शामिल कर लिया। यही वो बच्चा है उमैर इब्न अबी वक्कास रजी अल्लाह तआला अन्हु, कि जंगे बदर में लड़ते लड़ते शहीद कर दिया गया है। ये मुसलमानों के बच्चे हैं। और मैं कहूं तो बात शायद देखा ना हो कि जिस जमात को, जिस गिरोह को अल्लाह अपने आंख से झांक करके देख सकता है, इस मासूम नन्हे प्यारे बच्चे को खौफ खून में लिपटा हुआ देख करके आसमान थर्रा गया होगा, जमीन कांप चुकी होगी, और किनारे खड़ा बूढ़ा पहाड़ जिसे जबलुल मलाइका कहते हैं, वो पहाड़ लरज गया होगा, फजाएं सिसक पड़ी होंगी इस मासूम नन्हे बच्चे को खाक खून में लिपटा हुआ देख करके। ये इस्लाम के बच्चे हैं। आज मुसलमानों के बच्चे न कुरान मालूम, न दीन मालूम, न वजू और तहारत के मसाइल नहीं मालूम, नमाज पढ़ने के तरीके मालूम नहीं मालूम, सिर्फ अंग्रेज बनने की फिक्र है, अंग्रेज बोलो, अंग्रेज पढ़ो, पक्का अंग्रेज बनाओ। नसीहत रसूल के बारे में कुछ मालूम है, न कुरान के बारे में कुछ मालूम है, न हदीस रसूल के बारे में। ये इस्लाम के लिए क्या खिदमत करेंगे, इस्लाम की क्या खिदमत करेंगे बच्चे जिन्हें सही से तहारत लेनी तक नहीं आती है। वक्त ज्यादा हो रहा है, इन तमाम बातों को आप अपने जहनों में महफूज रखिए। हमारी अगली मुलाकात इंशाल्लाह इसी मौजू पर होगी। अल्लाह ताला हमें अच्छी समझ और अच्छे अमल की तौफीक अता फरमाए। अकूलु लकुम मा तस्मऊन व अस्तगफिरुल्लाह लि व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन, वस्तगफिरूहु इन्नहू हुवल गफूरुर रहीम।